देखिए, अगर आपको सर्दी, जुखाम और खांसी से अर्जेंट बचना है तो हम आपको एक फार्मूला बताते हैं, वो ध्यान में रखिए। देखिए, सुबह सुबह खाली पेट आंवले का जूस कम से कम 2 चम्मच, और दोपहर को सफ़ेद तिल कम से कम 10 ग्राम, और शाम को गुड़, और वो भी बहुत धीरे धीरे, जिससे लार बनती रहे। ये 3 काम, ये 3 जो है ना, ये चीज़ आप रोज़ लेते रहें, आपको कभी सर्दी नहीं होगी, कभी जुकाम नहीं होगा, और आपको कभी खांसी नहीं होगी। जय श्री राधे, जय श्री राधे। आप आजमा करके देखना, आराम मिलेगा तुरंत। श्री राधे, श्री राधे।